गाइस मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताने जा रहा हूँ जिससे आप किसी के साथ भी आउटस्टैंडिंग वाला प्रैंक कर सकते हैं। वो भी बंदा आपको देखेगा तो आपसे ज़रूर पूछेगा कि आपने ये कैसे किया। जैसे कि आप ट्रेन का हॉर्न का आवाज़ निकाल सकते हैं। यहाँ पे आपको वैन, एम्बुलेंस, पुलिस सारा का साउंड यहाँ पे आपको मिल जा रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जैसे ही मैं इस पर होल्ड प्रेस करूँगा तो ये बजने स्टार्ट हो जाएगा। तो आप भी ये करना चाहते हो तो इस शॉर्ट्स को एक लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो सबसे पहले आपको क्रोम में आ जाना है। आने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है itssuraj.in। सर्च करने के बाद जो पहली वेबसाइट मिलेगी उसके अंदर आपको आ जाना है। आने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है हॉर्न। उसके बाद जो पहली पोस्ट मिलेगी उसके अंदर आपको जाके एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद डायरेक्ट आपको एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे कोई भी ऑप्शन को सेलेक्ट करने के बाद उस पर होल्ड प्रेस करोगे तो ऑटोमेटिक वो बजना स्टार्ट हो जाएगा।